आखिर भारतीय रेलवे अपनी सफाई पर कितना रुपया खर्च करता है और रोजाना करोड़ों लोग रेल माध्यम से ट्रैवल करते हैं। रेलवे को बस लोगों द्वारा थूके जाने वाले पान व गुटखे की वजह से उनकी सफाई के लिए हर साल 1200 करोड़ रुपए से भी ज्यादा रुपए खर्च करने पड़ते हैं। रेलवे को उनके थूक की गंदगी को साफ करने के लिए 4 गुना ज्यादा पानी की आवश्यकता पड़ती है और इनकी सफाई में जो अलग से सफाई कर्मचारी लगे होते हैं उनकी सैलरी भी हजारों में होती है। रेलवे हर महीने करीब 100 करोड़ रुपए अपनी सफाई पर खर्च करता है। यदि लोग रेलवे में पान व गुटखा खाना छोड़ दें और थूकना छोड़ दें तो सफाई में लगने वाले 1200 करोड़ रुपए किसी और अच्छे काम में मददगार साबित हो सकते हैं। आप अपनी राय हमें कमेंट में जरूर दें।